अकेले हैं तो क्या हुआ दोस्तों, कभी किसी को धोखा तो नहीं दिया। अकेले हैं तो क्या हुआ दोस्तों, कभी किसी को धोखा तो नहीं दिया। और ऐसा नहीं है कि हमने कभी किसी से प्यार नहीं किया या कभी किसी को दिल नहीं दिया। बस हमारा वो प्यार एक तरफा था, इसीलिए आज भी उसे खामोशी से निभाते हैं। हमारा वो प्यार एक तरफा था, इसीलिए आज भी उसे खामोशी से निभाते हैं। और जो नहीं समझ सके मेरी मोहब्बत को, वो मुझे सिंगल बॉय के नाम से बुलाते हैं।